नमस्कार दोस्तों। आज भाई हम उनके लिए बताएंगे जिनको खांसी हो रही है, जिनको खांसी है। तो भाई ये देखो, ये है हार श्रृंगार। आपको करना क्या है, ये फूल लेने हैं आपको, और फूलों को चाय बना के दीजिए उसे, जिसके खांसी है, कितनी भी पुरानी खांसी हो, कितने दिन पुरानी हो, कैसी भी खांसी हो भाई, 3-4 चाय बना के पीने से खांसी दूर हो जाएगी, इससे बिल्कुल ठीक। अगर किसी को पाइल्स हो रहा है यानी कि बवासीर है, तो उसको भाई इसके बीज का पाउडर बना और पानी के साथ दीजिए, तो भाई उसका पाइल्स भी ख़त्म कुछ दिनों में, और दर्द से भी राहत जल्दी, 2-3 दिन में दर्द से राहत मिल जाएगी। भाई हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए, पेज को फॉलो कीजिए। धन्यवाद।